साउंड इफेक्ट कितना इंपॉर्टेंट है इन रोस्टर से पूछिए जो महीने के लाखों रुपए कमाते हैं इनको यूज करके। इमेजिन करिए एक मूवी जिसमें साउंड इफेक्ट ना हो। तो आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बता रहा हूँ myinstance.com। जब आप इस पे जाएंगे तो इसके बटन्स को टच करके आप साउंड इफेक्ट सुन सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ट्रेंडिंग अलग अलग मीम्स के ऑडियो आपको मिलेंगे जिसे आप इजीली ड्रैग करके डाउनलोड कर लेंगे और अपनी रील्स, अपनी यूट्यूब की वीडियोस में इस्तेमाल करके महीने के लाखों रुपए छाप सकते हैं। तो इस वीडियो को सेव कर लीजिए।